यार अगर आपको किसी भी टाइप की वीडियो एडिट करनी हो तो उसमें आपको साउंड इफेक्ट लगता ही लगता है, चाहे वो ट्रांजिशन वीडियो, मीम टाइप की वीडियो हो। तो यारो इसलिए मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ 150 प्लस साउंड इफेक्ट। डाउनलोड करने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, गूगल ड्राइव से डायरेक्ट डाउनलोड कर लीजिएगा और एक बार नज़र मान लो कैसे हैं वो साउंड इफेक्ट्स, एक बार सुन के देख लो। मैं मिलता हूँ वीडियो के एंड में। अरे दादा रे, अरे मम्मी रे। और ये मैं आसमान की ऊंचाइयों में। ही हंस दिल, ही हंस दिल, रिंकिया के पापा ही हंस। And his name is John C. It was at this moment that he knew. He fucked up. कैसा लगा मेरा मजाक? LOL। Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। नहीं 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 नहीं। No! God, please, no! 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 No, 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 no. Nope. बेटे, ओ बेटा मौज कर दी, मौज कर दी, वाह बेटे वाह। What does that shot?
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? अरे तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई। तुमसे ना हो पाएगा। हमें तुम्हारे लक्षण बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा है, तुमसे ना हो पाएगा। Why are we still here? Just to suffer every night. तो यारो आपने सारे इफेक्ट सुन ही लिए हैं। उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे। पसंद आया है तो नीचे डाउनलोड करने की लिंक है, आप जाके आराम से डाउनलोड कर सकते हैं 150 के 150 इफेक्ट। इससे पहले ही मैंने एक वीडियो बनाई थी तो उसकी इफेक्ट इसी में इंक्लूडेड है। आप डायरेक्ट जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगी गूगल ड्राइव की, वहाँ से ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं और कोई कॉपीराइट का इशू नहीं है। मैं ऑलरेडी चेक कर चुका हूँ, सारे के सारे इफेक्ट्स जो हैं वो कॉपीराइट फ्री हैं, तो बिंदास यूज़ करो, कोई टेंशन नहीं। तो यार बस इस वीडियो में इतना ही था, मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।